नोएडा सेक्टर 100 स्थित एक सोसाइटी में आवारा कुत्ते के हमले में जान गंवाने वाले 7 महीने के मासूम की घटना से लोगों में दुख के साथ साथ आक्रोश भी दिख रहा है। कुत्ते के हमले में बच्ची की मौत को लेकर स्थानीय लोगों में आक्रोश इस कदर है कि वे सड़क जाम करने से लेकर कैंडल मार्च निकाल रहे हैं। इस घटना के बाद सोसाइटी के लोग आवारा कुत्तों से सुरक्षा के लिए प्रशासन से गुहार लगा रहे हैं। और भी अपडेट्स के लिए हमें लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और नीचे दिए हुए लाल बटन को जरूर दबाएं।